Dr. Sarvab and Dr. Dalip Kumar and my dear young friends. डॉक्टर कुमार ने तो सारी बातें कह दी है, मुझे कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, बट आई विल ट्राई टू इंगेज यू इन द डायलॉग, सो यू विल बी टॉकिंग विद मी व्हाइल आई एम स्पीकिंग. आई एम एथनोग्राफर एंड द टास्क ऑफ एन एथनोग्राफर इज टू गो टू द एरिया एंड लर्न फ्रॉम द पीपल एंड द बायोडायवर्सिटी फ्रॉम द नेचर फ्रॉम द नेचुरल इंस्टिंक्ट्स फ्रॉम द बर्ड्स reptiles and everything. We are talking about Bodh Gaya. Then we are talking about cultural land. When we are talking about cultural land, we also understand that there is a cultural industry, culture and industry in India. And as long as in 2005, there were 1.69 crore people were engaged in the process of earning. I am transforming culture into economics. They are getting their livelihood from the cultural practices. And when I am saying culture industry and culture practices, I am not including, I am carefully not including the cultural performers. Dancers are not included here. Singers are not included here. Bards are not included here. Only those culture performers are included here who are coming with some tangible, visible products. You are buying those products from them and you are taking them to your home. You know, that is the... So when we are talking about the cultural products and cultural industry, you have to understand that you have to create a mapping of the zone where those cultural industries were functioning. So I will be talking about the biodiversity, I will be talking about the medicine and herbs, and I will be talking about the culture industry. And I am talking about talking in the land of Buddha. You know, there are, so before I go to the food and habitat, let me go to the tangible hard culture industry. There are two villages in Gaya, they are known as Patharkati and Khukri. You know, those who are engaged in the orientalism of history and archaeology of Gaya would know that right from the time of late Gupta period, and then you come to the Palas and others, and up to the period of Mughals, they were the stone cutting community, crafting. They were the real craft person, and they created all those items carefully, and they were established factories. These two villages were established factories. But what happened in the history, I do not know. This process of artistic creativity and industry totally diminished. And when they had to construct, you know, that Vishnupada temple, then, you know, Ahilya Bai decided to not only to reconstruct the temple, but also to bring the artist, the Gaur Brahmins, all the way from Rajasthan. And not one or two families, roughly about 1200 families came there, and they started the work of chiseling and creating the art, and the art form was also created. When Mughal came, Mughal started to tell them to start new things, like Surahi banana shuru kiya. And these Surahi are the USP of Magad. Nowhere in the world you can find those delicate and finely, you know, chiseled, beautifully designed. You see the shape and art and form and everything. These are the very attractive thing. I'm telling you carefully, because now the state is very sad. The design is bad, the chiseling is not there, the polishing is dull, so people don't get attracted towards those products which are being produced by these items, these artists. Only four or five families are left, but new people have started
learning those techniques. And you know, the difference between the stones available in Gaya and the stones in Rajasthan. Rajasthan is a dead hills, dead mountain. You know, the entire Aravali is a dead Aravali. So you have, it is very easy to cut the stone. They are like kakhadi. Aap usko katte jaye. You can do the desired shape into it. Lekin jab yahan aate hain, to yahan ye bada hi living rock, hard stone. Sabse hard stone hai. Pyrite bolte hain. यहाँ के लोग जो है उसको जनरल भाषा में कह देते हैं ग्रीन ग्रेनाइट या ब्लू ग्रेनाइट एंड समथिंग लाइक दैट, दे आर नॉट रियली उसका जो शेप करते हैं. अब नाउ आई एम कमिंग टू द फूड. उसका यू नो व्हाट इज द यूएसपी, अगेन द सेकेंड यूएसपी ऑफ द बगर प्रोडक्ट. उसका आप खाने का यूटेंसिल बर्तन भी बनाते हैं और उस बर्तन में धीमा ताप करते हैं और उस ताप में आप खाना बनाते हैं और उससे जो खाना बनाते हैं वो खाना हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है. इसीलिए दुनिया का जो सबसे खूबसूरत तिल का बना हुआ चीज होता है तिलकुट, वो गया का होता है क्योंकि पत्थर पर उसको पीसते नहीं है, उसको कूटते हैं. तिल को कूटा जाता है और फिर उसमें एक हर्ब बनता है, उसकी एक वेराइटी होती है जिसका हम देख करते हैं. लिट्टी को वर्ल्ड मार्केट में बेच दिया गया, इडली डोसा सांभर को वर्ल्ड मार्केट में बेच दिया गया, आप तिलकुट को भारत के मार्केट में नहीं लिया. तो मैं कल्चर इंडस्ट्री की जब बात कर रहा हूं, व्हाट ही हैज बीन टेलिंग यू कि आप बुद्धा सर्किट, अरे गया बुद्ध सर्किट से ही नहीं जुड़ा हुआ है, गया सात सर्किट से जुड़ा हुआ है. गया इज लिंक विद बुद्धा सर्किट, गया इज लिंक विद रामायण सर्किट. सीता ने अपने ससुर दशरथ को पिंडदान किया था यहाँ पर, सो इट हैज द पावर टू गेट कनेक्टेड विद रामायण सर्किट ऑल्सो. यू आर गेटिंग माय पॉइंट. इट इज लिंक विद जैन सर्किट. ठीक है कि नहीं? इतना ही नहीं, जब आप कल्चर रूट देखेंगे, एसेट कल्चर रूट देखेंगे, तो पूरा राजगीर और नालंदा और गया इसका अपना एक रूट रहा है. इफ यू क्रिएट दैट एसेट रूट एंड स्टार्ट प्रोड्यूसिंग दीज प्रोडक्ट्स, यू कैन क्रिएट अ वेरी बिग गुड मार्केट यहां पे कर सकते हैं. तो ये पथलकटी की बात कर मैं इतना ही करूंगा. फिर आप कहेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है. पथलकटी के बिजनेस को आप फिर से शाश्वत कर सकते हैं क्योंकि बुद्धिस्ट रूट तो आपने ऑलरेडी बना दिया है. नेशनल इंटरनेशनल बुद्धिस्ट टूरिस्ट आ रहे हैं, लेकिन उनको जो एक इनोवेशन परफेक्शन की ट्रेनिंग है, व्हाट यू कॉल स्किल ट्रेनिंग, वो आप नहीं दे पाए. अगर जैसे देश का सोसाइटी टेक द लेसन कि हम कुछ आर्टिस्ट को जोड़ लेंगे, अपने लोगों को जोड़ लेंगे और जोड़ के उसको हम प्रॉपर स्किल ट्रेनिंग कर लेंगे, तो जो यहाँ पे गया पे जो प्रोडक्ट आपको मिल रहा है वो राजस्थान से आ सकता है, वो आप गया पे बना सकते हैं. वो कॉस्ट इफेक्टिव होगा क्योंकि आने लाने जाने की खर्चा नहीं होगी और उसको एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग होगा लोगों को कि हम गया से बनारस में जाते हैं तो बनारस का सिल्क लेते हैं, आपको ये फीलिंग होता है. तो इसी तरह से गया से लेंगे तो आपको ये फीलिंग होगा यू आर बाइंग द इंडिजिनस प्रोडक्ट ऑफ गया, द लैंड ऑफ गौतम बुद्ध. ठीक है कि नहीं? इसी तरह से खाने की जो बहुत है, आप देखिए सिलाब का खाजा, उसको आप पैकेजिंग कर लें, उसका FSS ले लें और उसके बाद उसको करें तो हो सकता है. एक कखौरा गांव है गया में, आपको मालूम है कखौरा गांव गौतम बुद्ध का जो एक नाम है वो उनका नाम है भेषजीय बुद्ध. भेषज का मतलब होता है दवाई, जड़ी बूटी. गौतम बुद्ध, आज अभी आपने सुना कि गौतम बुद्ध अपने आप को चिकित्सक के रूप में देखते थे, लोगों की बीमारी को इलाज करते थे. तो जो बुद्ध का उसमें जो गया का जो एलिमेंट है, क्योंकि झारखंड का प्लेटू यहां से शुरू हो जाता है, आपके पास इतना वाइल्ड कल्चर, आपको जब समय होगा मुझे बता दीजिएगा एक कंक्लूड. तो उसका जो वाइल्ड जो है फाइबर है, आपको क्या कहते हैं प्राकृतिक चीजें है, उसको मेडिसिन में कर सकते हैं. कखौरा गांव और एक गया का और गांव है जिसका नाम मैं भूल रहा हूं, हरेक घर में हरेक आदमी वैद्य है. कतरी सराय का नाम जानते हो गया, अगर उसको भी थोड़ा सा विकसित किया जाए, गया कोर एंड द पेरिफेरी सबको जोड़ के अगर आप विकसित करें उस, आप जानते हैं कोट्टा कोयम का नाम आपने सुना होगा केरल का, और कोट्टा कोयम से यू विल बी सरप्राइज टू नो कि 2 लाख लोगों को कोट्टा कोयम पद्धति से जॉब मिला हुआ है. विश्व के किसी भी बड़े शहर में जाइए एंड देयर विल बी अ सेंटर. व्हाई कांट गया डू दिस? तो आप जो कह रहे हैं सेल्फ जनरेशन,
which mother has must right from the time of Gautam Buddha or before. है कि नहीं? अगर आप उसको करते हैं तो उसमें एक नया आपको एक पैकेज आप क्रिएट कर सकते हैं. यहाँ के मिट्टी की उस पावर को आप क्रिएट कर सकते हैं तो आपको लगेगा कि आपने सच में उस काम को किया है. मैं आपको बताऊं, आर्टिस्ट विलेज की बात करते हैं. गया में एक पूरा गांव था जो पूरे गांव का हरेक व्यक्ति कथक के नृत्य में माहिर था. द ओनली प्लेस इन बिहार वेयर ए विलेज वाज डेडिकेटेड फॉर कथक डांस फॉर्म. और वो खत्म हो रहा है. अगर हम इसको कर ले, एक आर्टिस्ट विलेज क्रिएट कर ले मुरे, तो वो पूरे गांव ही कथक कर देंगे, पूरा गांव कथक कर देंगे. आपको जानते हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द वीविंग ऑफ वाराणसी. वीविंग ऑफ वाराणसी को गया का बहुत बड़ा गिफ्ट है, दैट वी डोंट नो. गया में वीविंग की एक खास ट्रेडिशन है जिसको बोलते हैं बावन बूटी वीविंग. ओके, बावन बूटी पूरी. जब आप वीविंग को समझेंगे तो उसमें बूटी होता है, बूटा होता है, बोनिया होता है, जाल होता है, महाजाल होता है. तो इसका जो बूटी, जो छोटे छोटे कोने पे जो उसका डिजाइन होता है उसको बूटी कहते हैं. बावन बूटी का प्योर कॉटन कोट में जो गया का डिजाइन होता है वर्ल्ड फेमस. और अगर इसको हम टैप करें और इसको प्रमोट करें तो हम गया में को भी हम बनारस की तरह या भागलपुर की तरह बावन बूटी को हम कर सकते हैं. इसी तरह से गया के बगल में जहानाबाद है. और आपको मालूम है कि हम लोग जब बनारस में जाते हैं तो बनारस का लौंग लता खा लो. जहानाबाद का एक मित्र का कभी जहानाबाद का लौंग लता खा लो. और मैंने जहानाबाद का लौंग लता खाया, आपको बता दूं बनारस का लौंग लता उसके समय उसके सामने में 80 नहीं था, 30 था. तो अगर हम उसकी पैकेजिंग करें और उसमें एक इंडस्ट्री क्रिएट करें तो जो कल्चर एज इंडस्ट्री के रूप में जो हम कहते हैं, मैं एंथ्रोपोलॉजी का आदमी हूं और एंथ्रोपोलॉजी में कल्चर हेल्थ जो है वो कल्चर के अंदर आता है. हेल्थ इज ए कल्चर. कल्चर के अंदर इसलिए आता है कि हो सकता है कि मेरी वाइफ को अगर 99 डिग्री फीवर हो गया और मैंने नाम किया तो उसको डॉक्टर के पास ले जाता हूँ. मेरी माँ को 100 डिग्री फीवर बुखार है, मेरी माँ कहेंगे थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ, गर्म पानी पी लेती हूँ, ठीक हो जाऊंगी, मेरी माँ ठीक हो जाती है. तो उस तरह का जो परसेप्शन है, परसिवियरेंस है, हेल्थ के प्रति जो आपकी जागरूकता है, आपको जो हेल्थ के प्रति जो आकर्षण है, वो सारी चीजों को एक अगर हम पैकेज बना दें, यहाँ की जो हेल्थ प्रैक्टिसेस है यहाँ से वैद्य पूरे बिहार बनारस सारी जगह जाते थे कानपुर जिला, और उनको वैद्य जी बोलते थे, वही ट्रीटमेंट करते थे. क्या हम उस ट्रीटमेंट को, उस पद्धति को, उस मेडिसिन को एक बाबा रामदेव जिसको न हेल्थ की जानकारी न कुछ, और वो करके अगर एक करिश्मा क्रिएट कर सकता है तो वह लैंड गया जो बुद्ध का लैंड है, जो बुद्ध के भेषजीय बुद्ध का लैंड है, जिसकी बायोडाइवर्सिटी में मेडिसिन प्रवाहित है, क्या हम नहीं कर सकते? तो इस तरह के सारे चीजों पर कल्चर इंडस्ट्री को सोचने की जरूरत है. गया और उसके विसिनिटी के आस पास जो चीज है उसको देखने की चीज है. उसको अगर हम एक फॉर्म क्रिएट करें और उसमें हम लोगों को आइडेंटिफाई करें, उसको ट्रेन करें, उसको सेंसिटाइज करें, उसको मार्केट की तरह करें, उसको एंटरप्रेन्योरशिप की तरह जोड़ें, उनको पूरे मार्केट से लिंक करें, उसको कल्चर टूरिज्म से लिंक करें, तो एक बहुत बड़ा क्रिएटिव अर्ज हो सकता है. एंड इट कैन क्रिएट मास जॉब अपॉर्चुनिटी. ये आपको पूरी दुनिया के साथ जोड़ सकता है. आपका तिलकुट तो वो एक इतना महत्वपूर्ण कमोडिटी हो सकता है पूरे विश्व के लिए कि आप कल्पना नहीं कर सकते. तो और मेडिसिन तो है ही. बस किसी के साथ थैंक यू सो वेरी मच डियर चेयर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. थैंक यू देश का सोसाइटी. थैंक यू इंदिरा गांधी एंड थैंक यू यंग स्टूडेंट जो लिस्निंग टू मी.